तुम अपने जीवन को देखो, एक पैर बाएं जा रहा, दूसरा पैर दाएं जा रहा, आधा मन मंदिर जा रहा, आधा वैश्यालय में बैठा, दुकान पे बैठे राम राम जप रहे, जब राम राम जप रहे दुकान भीतर चल रही। ऐसे सूत्रहीन नहीं काम चलेगा। जीवन में एक दिशा हो, एक गंतव्य हो, एक खोज, एक अन्वेषण हो, और जीवन में एक श्रृंखला हो, अन्यथा शक्ति कम है।